तो गाइस, मैं बोलता हूँ ना कि पेड़ बड़े जब हो जाए तो ये जो बैरिकेड्स है इनको हटा लेना चाहिए। बट जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते हैं ना गाइस, वो लोग इसी टाइप से काम करते हैं कि हमारा काम है प्लांटेशन करना, उसके बाद वो प्लांट्स बचे या ना बचे इट डजंट मैटर फॉर देम, बिकॉज उनको नेचर से कोई मतलब नहीं रहता, उनको अपना काम से मतलब रहता है कि हमको ये जॉब मिला है तो आई हैव टू डू दिस। आप यहाँ पे जितने सारे पेड़ देख रहे हो लाइन वाइज, सारे पेड़ प्लांटेड है बाय द केएमसी और पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट। एक भी प्लांट का गाइस पेड़ का में से ये फेंसिंग को हटाया नहीं गया है, जिससे पेड़ को देखने कितना छाव पहुंच रहा है। ये देखिए, ये अंदर तक दब चुका है, तो इससे पेड़ का लाइफ कमजोर हो जाता है। समझ रहे हैं? ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पेड़ लगा रहे तो पेड़ को प्रॉपर केयर भी देना पड़ेगा, तब जाके वो पेड़ हरा भरा और हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा और ज़्यादा दिन तक जिंदा भी रहेगा।